कुछ नाम वगैरह इसका? नहीं, इसका नाम करण नामकरण नहीं किया, ठीक है। हैदराबादी वाइट आइस, ये देखो। कितने दांत पे? 4 दांत या 6 कर रहा है शायद, छट्टा अभी जस्ट तोड़ रहा है, हाँ ठीक है। 6 दांत हैदराबादी वाइट आइस में, माशाल्लाह। 50-55 kg अंडुल बकरा, ठीक है। कानों की लेंथ वगैरह चेक करो, क्वालिटी चेक कर लो यार, माशाल्लाह चीज़ है। गुलाबी है, गुलाबी प्योर 50-55 kg जो है इसका वेट है। हैदराबादी बकरा क्या आस्किंग प्राइस? 35 माशाल्लाह, और 6 दांतों पे है, ठीक है।